अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं कूल फैक्ट्री यूट्यूब चैनल। तो एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कंप्रेसर के अंदर ऑयल किस तरीके से चार्ज करते हैं, फ्रिज के कंप्रेसर के अंदर, और कितना ऑयल चार्ज किया जाता है इसके अंदर। तो इसका बिल्कुल आसान तरीका है ऑयल चार्ज करने का। अच्छा, तो सबसे पहले आपको इसको कनेक्शन कर लेना है। ठीक है, जैसे कि मैंने कनेक्शन दिए हैं इसको यहाँ से इलेक्ट्रिक का। तो अभी मैंने इसको कंप्रेसर को फिटिंग नहीं किया है फ्रिज के अंदर। मैं पहले इसके अंदर ऑयल चार्ज करूँगा। ऑयल चार्ज करने के बाद मैं इसको जो है ना फ्रिज के अंदर फिट करूँगा यहाँ पर। ठीक है, तो इसके लिए मैंने अलग से एक वायर ले ली है और उस रिले मैंने अलग से ले लिए। उस रिले के ज़रिए मैं इस कंप्रेसर को चलाऊँगा और फिर इसके अंदर ऑयल चार्ज करूँगा। ठीक है। अच्छा, कंप्रेसर के अंदर तो वैसे ज़्यादातर जो है ऑयल चार्ज होने वाला जो है वो है SL100 जो है हम ज़्यादातर फ्रिज के कंप्रेसर के अंदर ऑयल चार्ज करते हैं। ठीक है, तो वही मैं ये लेकर आया हूँ। ठीक है, ये मेरे पास ऑयल है और एक ही ये डब्बा दूसरा है, लेकिन इसके अंदर ऑयल जो है वो SL100 है। ये 4GS का डब्बा दिया हुआ है, लोकल डब्बा है। तो ये मैंने एक पाइप लगाया हुआ है सेक्शन के ऊपर। ठीक है, तो मैं भी आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम इसमें ऑयल चार्ज करेंगे। ये वायर है, इस वायर के ज़रिए से मैं इसको कंप्रेसर को चलाऊँगा, ऑन करूँगा और फिर जो है मैं इसको अंदर ऑयल चार्ज करूँगा। तो ये कंप्रेसर ऑन कर दिया भाई मैंने, ये देखें। अच्छा, तो ऑयल चार्ज करते वक्त आपको करना क्या है कि ये वाला जो पाइप मैंने लगाया है इसके अंदर गैस का, इसको बोतल के अंदर डाल देना है। ठीक है, और यहाँ से जो सेक्शन है इसको बंद कर लेना उंगली से। तो खुद ब खुद ये जो है ना ऑयल खींच लेगा कंप्रेसर अपने अंदर। तो मैं आपको दिखाता हूँ करके। ये मैंने बोतल के अंदर पाइप डीप कर दिया है और ये देख कंप्रेसर यहाँ से मैंने इसको सेक्शन में बंद कर दिया। ये ऑयल खींचना शुरू कर दिया। आवाज़ आपको आ रही होगी। सारा ऑयल चल जा चुका है कंप्रेसर के अंदर। ये बिल्कुल आसान तरीका है ऑयल चार्ज करने का। तो समझ में आ गया होगा कि कंप्रेसर के अंदर किस तरीके से ऑयल चार्ज करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आप भी इसी तरीके से अपने कंप्रेसर में ऑयल चार्ज बआसानी कर सकते हैं। तो जिस भाई ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। अगली वीडियो तक के लिए